दोस्तों, आप लोगों ने वो कहावत तो सुनी होगी, ऊपर वाला जब भी देता है छप्पड़ फाड़ के देता है। ये कहावत एक साउथ कोरियन आदमी के लिए सच हो गई। असल में उस आदमी ने अपने घर के लिए ऑनलाइन सस्ते दामों में एक पुराना फ्रिज खरीदा था और जब फ्रिज उसके घर आया और उसने इस्तेमाल करना शुरू किया तो उसे एहसास हुआ कि फ्रिज के नीचे वाली ट्रे में कुछ रखा हुआ है। जब उसने ट्रे को खोलकर देखा तो उसे 130,000 यूएस डॉलर्स मिले, यानी करीब करीब 96 लाख रुपए उस ट्रे में मिले और वो इंसान एक दिन में ही लखपति बन गया। जिंदगी हो तो ऐसी हो, जिंदा तो